आज हम लोग के तरफ इतना अंधड़ तूफान आ रहा है, नहीं देखिए कितना एकदम पूरा हवा चल रहा है, पूरा एकदम बारिश हो रहा है। अब लग रहा है कि पत्थर भी बरसेगा। हाँ भाई। क्या पानी पड़ रहा है कि नहीं बाबू? हाँ देखिए देखिए कितना सारा पानी। हाँ तो जाओ घर जा तुम लोग। अभी आए हैं तेल लेने। अच्छा तेल लेने आए हैं। थोड़ा सा अच्छा बहुत पानी पड़ रहा है यहाँ पर बारिश से। पत्थर भी गिरा है। अभी पत्थर नहीं गिरा है, नहीं तो जितना भी फसल लगा हुआ सब बर्बाद हो जाएगा, जितना भी गेहूं लगा हुआ है खेत में। इतना बारिश हो रहा है ना दोस्त की वीडियो बनाने में नहीं बन रहा है।